Welcome to this special edition of Economy Today. I'm taking cue from Prime Minister Modi's initiative of a task force on the employment survey. We are going to talk about rural employment today, entrepreneurship in the rural sector, and that is going to be the focus of the show today. And as my colleague Ajay mentioned, you can also connect with us on the show through Gmail and Twitter. Let's turn to our guest, Mr. Saxena. So welcome to the show. Now, every government promises that village economy or rural economy or the poor will be elevated. But if we look at the past 3 years of the Modi government, what particular figures would you like to highlight vis-a-vis its performance in creating a better rural entrepreneurship and employment? It's a fact that Khadi has the capacity to create employment at the doorstep of a poorest of poor person. And if you see the last year's figures, through Prime Minister's Employment Generation Program, we have created more than 4 lakhs employment at the doorsteps, which is a very big thing, you know. Secondly, the government of India, MSME, has allocated funds for around 1100 crores to us for this PMEG program. And we achieved this target, and we in fact crossed the target, and we could disperse 1281 crores for this PMEG program. Through this, we have created around 4,25,000 employment in this MSME sector only. Apart from Khadi, yes, we are collecting data, but it's around 86,000 employment we have created last year in Khadi sector also, where we have given charkhas, looms, etc. And this sector is very, very important, and the Honorable Prime Minister has given focus on this. There is a reason behind it, because for running a charkha, or for running a loom, you don't require any qualification. There is no age bar. That's why this sector can create employment at the doorstep of a person. Government is giving a lot of focus. KVIC is giving a lot of focus on this. And through this, we will definitely create a lot of employment in future. तो सक्सेना जी, पिछले 3 साल में क्या परिवर्तन हुआ कि जो टेक्सटाइल सेक्टर है वो केवल 7-8% से ग्रो कर रहा है और आपने 30% से ज़्यादा की ग्रोथ की और 50,000 करोड़ का जो रेवेन्यू है उसको क्रॉस किया, तो उसके पीछे का जो जो प्रिंसिपल है या दर्शन है वो थोड़ा सा समझाएं, क्या चेंज हुआ? देखिए, मैं आपको बताऊं कि पहले क्या होता था कि खादी को एक पॉलिटिकल टूल की तरीके से यूज़ किया जाता था. और अगर पिछले 10 साल के आंकड़ों को अगर आप देखें तो कभी भी खादी की ग्रोथ जो है 7% से ज़्यादा की नहीं हुई है. जी. और सिर्फ 2011-2012 में जो है 7.8% की ग्रोथ हुई है. लेकिन इस सरकार के आने के बाद जो प्रधानमंत्री का फोकस था वो ये था कि इसके माध्यम से ही सबसे ज़्यादा रोजगार क्रिएट किए जाएं. और खादी एक नेचुरल फैब्रिक है, खादी एक हेरिटेज फैब्रिक है. मैं कह सकता हूँ खादी जो है नेशनल फैब्रिक है, क्योंकि आज़ादी के आंदोलन से भी जुड़ा हुआ है. तो इसकी वजह से उनका फोकस था, और फोकस होने के बाद गवर्नमेंट ने इसको अडॉप्ट करना शुरू किया. बहुत सारे डिपार्टमेंट्स ने खादी को अडॉप्ट करना शुरू किया. मैं बताना चाहूँगा, जैसे रेलवेज़ ने किया, मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ ने किया, एयर इंडिया ने किया, NTPC ने किया, बहुत सारे ऐसे डिपार्टमेंट, लॉन्ग लिस्ट, पोस्ट एंड टेलीग्राफ डिपार्टमेंट ने किया. इसकी वजह से जो खादी की इंस्टीट्यूशंस बंद हो गई थी वो रिवाइव होना शुरू हो गई, एम्प्लॉयमेंट जनरेट होना शुरू हो गया. और उसके साथ साथ जो खादी की जो सबसे बड़ी ताकत है वो ये है, इसे नेचुरल फैब्रिक, हैंड स्पिन एंड हैंड वोवन, वो एनवायरनमेंट को सबसे ज़्यादा प्रोटेक्ट करता है. तो जीरो डिफेक्ट और जीरो इफेक्ट वाला जो, एग्जैक्टली, हम लोग जीरो इफेक्ट में भी आ गए हैं. और उसके साथ साथ इट हैज जीरो कार्बन फुटप्रिंट. द बेस्ट पार्ट ऑफ दिस, अगर आप खादी के कपड़े को, 1 मीटर कपड़े को बनाने को देखें तो बस मात्र 3 लीटर पानी की जरूरत पड़ती है. लेकिन वही कपड़ा अगर मिल में बनता है तो 56 लीटर पानी की जरूरत पड़ती है. आप इस बात को इमेजिन कर सकते हैं कि कितना एनवायरमेंटल फ्रेंडली है ये, और इसको एयर कंडीशन कपड़ा भी कहा जाता है. राइट, मिस्टर सक्सेना, इफ यू कैन आल्सो सिंपलीफाई फॉर अस, यू जस्ट मेंशन दैट द input costs are not much as far as khadi production are concerned. An individual who wants to connect with this industry at the village level, how difficult or easy is it for that individual to take up khadi production, and what is KVIC in particular doing in this? Exactly. In fact, earlier it was definitely very, very difficult to enter into khadi activities. The process was very long. It was taking around 3 years. But now we have simplified everything. Simplified means now it is online. You can fill up the form, it's 1-page form. Within 45 days, you will get the certification, you can start khadi activities. And you have to start with very, very small amount, that is 25 charkhas and 5 looms, costing around 9 lakhs rupees. Through PMEGP, we are supporting this scheme, and you can immediately start. And 35% subsidy we are giving. So it's a very small thing, and you can start very quickly.
वी नीड न्यू खादी इंस्टीट्यूशन एंड वी लॉन्च दिस क्रिस्क खादी रजिस्ट्रेशन सेवा ऑन 2 अक्टूबर लास्ट ईयर एंड विल बी सरप्राइज टू नो वी हैव received around 286 new applications for the registration, and we have already given registration to around 76 institutions, and we are adding more. So it's a very simple method now. Anyone can join khadi activity. तो अगर जो आप कह रहे हैं कि खादी, अगर मैं ये समझ पा रहा हूँ कि एक तो खादी जो कपड़ा आप उसकी बात कर रहे हैं, उसके लिए आप लूम्स और चरखा में कर रहे हैं, उसमें शायद सोलर चरखे की भी एक बात जो आप लोगों ने शुरू की है, तो अगर कोई उसके साथ एसोसिएट होना चाहता है तो फिर कॉस्ट वगैरह कितनी है और कैसे आप तक अप्रोच करें? वो PMGP के माध्यम से जो है वो सोलर चरखे में भी जो है यूनिट लगाया जा सकता है, और सोलर चरखे की कॉस्ट डेफिनेटली थोड़ा सा ज़्यादा है, करीब 76,000 रुपीज़ से जो है 1,10,000 रुपये कॉस्ट करती है, डिपेंडिंग अपॉन आप उसका जो है किस साइज़ का चरखा ले रहे हैं, 10 स्पिंडर का ले रहे हैं, 16 स्पिंडर का ले रहे हैं। लेकिन इस यूनिट का फ़ायदा ये है कि आप सोलर एनर्जी को टैप कर रहे हैं, दूसरी बात ये कि जो ड्रेजरी है वो बहुत कम हो जाती है, क्वालिटी जो है प्रोडक्ट की इम्प्रूव हो जाती है और प्रोडक्शन ज़्यादा होने लगता है। सोलर चरखे को जो है भारत सरकार ने, हमारी मिनिस्ट्री ऑफ MSME ने अप्रूव किया ही है, और हम लोग जो है काफ़ी स्पीड के साथ जो है सोलर चरखे के ऊपर काम कर रहे हैं, और मुझे यकीन है कि इस साल जो है करीब हम 2000 सोलर चरखे लगाएंगे। आज मैं आपको एक बात और कहना चाहता हूँ कि डिमांड खादी की बहुत बढ़ रही है। सरकारी लोग, जो सरकारी विभाग हैं, वो तो खादी को ले ही रहे हैं, अपना ही रहे हैं, लेकिन उसके साथ साथ अगर पब्लिक में देखें तो पब्लिक अवेयरनेस बहुत हुई है। पब्लिक अवेयरनेस की वजह से भी खादी की डिमांड बहुत बढ़ रही है, और अगर खादी की डिमांड को हमको मीट करना है तो हमें जो है नई खादी इंस्टीट्यूशंस को ऐड करना होगा, नए लोगों को उससे जोड़ना होगा। जो पुरानी खादी की इंस्टीट्यूशंस हैं जिनकी मानसिकता नहीं बदलती है, क्योंकि 50 साल पुराने लोग हैं, 60 साल पुराने लोग हैं, वो नई टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट करने में थोड़ा सा रेजिस्ट करते हैं। जब तक हम नए लोगों को नहीं लाएंगे तब तक खादी का उद्धार नहीं हो सकता है, तो इसी वजह से हमने उसको ओपन कर दिया। बिल्कुल, इट इज़ एन ओपन sector nowadays. Right, so because we're talking about rural entrepreneurship, rural employment, you mentioned that about 9 lakh rupees is required to start that initial setup. Exactly. What kind of financial support is available to individuals or groups in the rural setup who want to take it up? Through Prime Minister Employment Generation Program, you can file an application to KVIC, and there is a system, there is a process. Are the conditions that individuals must keep in mind before applying that they have to qualify or they have to clear certain conditions? No, there is conditions. No qualification as such. Okay. But application is filed through online. Right. Once the application is filed, you can track your application and it goes to the district level committee. Once the district level committee clears it, it goes directly to the respective bank, and then bank finances this. And we, as KVIC, provide 35% subsidy depending upon the candidate, whether it is scheduled caste, scheduled tribe or tribal area and all. These are several slabs. So we provide subsidy and you can start the khadi activities. Sir, so very simple. एक कन्फ्यूजन है सर जो आप अगर दूर कर पाएं, खादी क्या केवल ये जो कपड़े हम देख रहे हैं जो आपने जैसे कुर्ता और ये शर्ट पहना है, केवल वही चीज़ खादी है, या फिर आप जो कोई दूसरे उत्पाद भी बनाते हैं हाथ से वो भी खादी की श्रेणी में आते हैं, उनको भी सब्सिडी और दूसरे जो नॉर्म्स है उसका फ़ायदा मिलता है? खादी जो कपड़ा बन रहा है वो तो खादी है ही, लेकिन उसके साथ साथ जो हम लोगों की और भी यूनिट्स हैं, फॉर एग्जांपल पापड़ बनाने की यूनिट है, वो भी खादी सेक्टर के अंदर ही आती है, क्योंकि वो सब हाथ से ही बन रहा है, विलेज इंडस्ट्री का एक पोर्शन हो जाता है। तो खादी की डेफिनेशन जो है सिर्फ कपड़े तक ही नहीं है, इट्स अ वेरी वाइड डेफिनेशन। जैसे गांधी जी ने भी शुरू में जो है प्रमोट करने के लिए यही कहा था कि विलेज इंडस्ट्री, अगर विलेज इकोनॉमी मजबूत होगी तभी देश मजबूत होगा, और शायद आज प्रधानमंत्री जी जो है इसी बात के ऊपर फोकस कर रहे हैं कि विलेज इकोनॉमी को हमें मजबूत करना है। मैं एक चीज़ आपसे और शेयर करना चाहूँगा, अभी कुछ दिन पहले ही, शायद 12 दिसंबर को ही, माननीय प्रधानमंत्री जी ने एक जनसभा में ये कहा था कि देश में श्वेत क्रांति के बाद जो है स्वीट क्रांति की भी ज़रूरत है, और हम लोगों ने इस चीज़ को जो है ले लिया है, और स्वीट क्रांति से मतलब यह है कि जो बी कीपिंग है वो आज देश की ज़रूरत है। एक ऐसा समय आ गया है कि अगर हम बी कीपिंग को प्रोडक्ट नहीं करेंगे तो आप समझिए कि देश के अंदर जो इन्वायरमेंट की जो पोजिशन है वो डिप्लीट हो रही है, और किसानों की अगर आय को बढ़ाना है, जो प्रधानमंत्री जी बार बार कहते हैं, उसके लिए भी बी कीपिंग एक बहुत बड़ा साधन बन सकता है। कल ही हम लोगों ने तिहाड़ जेल के अंदर जो है बी कीपिंग की ट्रेनिंग शुरू करी है, और वहाँ 500 बी बॉक्सेस लगाने वाले हैं, जिससे करीब 12,500 kg हनी का प्रोडक्शन शुरू होगा एक साल के अंदर। इसी तरीके से पूरे देश के अंदर जो है रूरल एरियाज जो हैं, हिली एरियाज जो हैं, बैकवर्ड क्लासेज हैं, उन सबको बी बॉक्सेज से जो कनेक्ट करेंगे, तो ये रूरल इकोनॉमी के अंदर जो है एक
एक नया आयाम लेकर आएगा और ये रोज़गार जो है आपके डोर स्टेप पर क्रिएट करता है। अगर आज देखिए, अगर खादी की अगर शक्ति को देखें, अगर खादी चाहती है कि उसका रोज़गार जो है उसको डोर स्टेप पर मिले, जब डोर स्टेप पर रोज़गार मिलता है तो वो आदमी पलायन नहीं करता, शहरों में नहीं आता। इस चीज़ को रोकने में भी खादी बड़ी शक्तिशाली है। जैसे एक छोटा सा ब्रेक लेता हूँ, ब्रेक के बाद हम वापस आएंगे तो मार्केटिंग के लिए आप क्या कर रहे हैं और अगर कोई इसमें आना चाहता है तो क्या कैसे पार्टिसिपेट कर सकता है, साथ ही साथ ट्विटर और जीमेल के जरिए भी सवाल आने शुरू हो गए हैं, तो छोटा सा ब्रेक कहीं मत जाइए, ये खास प्रोग्राम इकॉनमी टुडे पर जारी है। Losing a lot on transaction fees? Become a member of the BSE and pay 99% less. BSE, experience the new. Sensex is sensational. He's the darling of everyone. I am Vallabh Bhansali. I've been associated with the BSE since 1981. Come, feel the financial pulse of the nation. S&P BSE Sensex, India's index, the world tracks. To benchmark against Sensex is to benchmark against 30 best Indian companies. I am Dinesh Thakkar. I am associated with BSE since 1987. Come, feel the financial pulse of the nation. S&P BSE Sensex, India's index, the world tracks. Mood of the nation is always in tandem with Sensex. I am Ketan Marwadi and have been associated with BSE since 1990. Come, feel the financial pulse of the nation. S&P BSE Sensex, India's index, the world tracks. Increase your playing field. Introducing S&P BSE 100, India's most broad-based derivatives traded index. India's fastest currency derivatives exchange is here. BSE CDX, powered by Bolt Plus. Welcome back to Economy Today. Today we're talking about rural entrepreneurship, employment in the rural sector. We also in the guest, we have with us the chairman of Khadi and Village Industry, Mr. Vinay Kumar Saxena, who is responding to our questions. And our viewers have also started sending questions to us. Let us take up one question that has come via Twitter. And the question is appearing on your screen. It says, how is rural village entrepreneurs, how are they being promoted by the government of India? Sagar Chahar, Dr. Sagar has asked that question via Twitter. So, well, it's very simple. As I told you earlier, through Prime Minister Employment Generation Program, they can apply and it's a very simple process. Within 1 month, a clearance is given. And after that, you know, the process starts. There's financial support for those absolutely, who want to begin. Absolutely. And the KVIC is supporting this scheme. KVIC is actually the flag bearer of this scheme of Government of India. And through this scheme, we are creating employment and they can apply. It's very simple. Let's take the next question now. It has come to us via Gmail. Let's see what the question says. The question is, how can Khadi and other rural industries be made export competitive? Soumya Pandey is asking that question. Interesting question. Often this notion that Khadi is meant for national, local consumption only. How do you make it export competitive and what is the position right now? In fact, yes, we have not directly exported till date. Yes, we have very recently, you know, constituted a committee where the Khadi will be exported. And very recently a survey was done where it was mentioned that in 42 countries, after yoga, Khadi is the most respected brand. So from we, India. Yes, definitely. So we want to export Khadi, but there are challenges. So very soon you will see Khadi is also in the global market. And very recently, we have signed an agreement with Raymond's. Now the Raymond's are, you know, promoting Khadi, and on 18th of this month, the Khadi will be launched by Raymond's also. They are buying Khadi from us and they have 72 stores across the world. So now the Khadi will be available in their stores also. So we will believe that the private entrepreneurs can also be trading in export oriented units. Definitely, they can. We have opened everything. Now anyone can come and join hands with Khadi. It's a win-win situation for both the private entrepreneurs. Definitely. The basic aim is to increase the production of Khadi. When the production is increased, naturally rural economy will increase. That's the basic aim. अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं, शायद ये हिंदी में जीमेल का सवाल रिचि जानना चाहते हैं, उनका सवाल ले लेते हैं। और खादी के उत्पादों को विदेशों में प्रमोट करने के लिए सरकार क्या कदम उठा रही है, इसका सवाल का जवाब आप दे चुके हैं सर। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं, शायद मनीष वर्मा जी का सवाल है, उन पर आते हैं। और अगर शायद ये दो पार्ट में है, जीमेल के जरिए अगले सवाल की तरफ आपकी स्क्रीन पर
why the prices of the khadi garment cannot be reduced because it has such a high prices. Aur dusra hissa iska ye ki jo farmers can afford such high rates. Main samajhta hu ek myth hai jo chala raha hai bahut samay se ki khadi bahut mehngi hai. Main aapko batana chahta hu aapke madhyam se ki khadi ka kapda आप 40 रुपये पर मीटर से लेके 5000 रुपये पर मीटर का खरीद सकते हैं. तो इसमें कहीं कोई ऐसा नहीं कि खादी बहुत महंगी है, खादी सिर्फ अमीरों के लिए. हमने खादी को स्पेशली इस तीन सेगमेंट्स के अंदर बांट के रखा हुआ है. लोएस्ट लोअर कैटेगरी है, मिडिल क्लास है, अपर क्लास है. बड़े बड़े डिज़ाइनर्स को लगाया हुआ है कि जिसको जिस क्लास का कपड़ा चाहिए है, जिस तरीके का डिज़ाइन चाहिए, वो अवेलेबल खादी के अंदर. इसी वजह से मैं चाहता हूँ कि ये मिथ दूर हो कि खादी बहुत महंगी है. एक बार आप हमारे स्टोर्स में आकर देखिए कि खादी को किस तरीके से जो है मार्केट किया जा रहा है और खादी के क्या क्या प्रोडक्ट्स हैं और वो किस किस सेक्शन को जो है टच करते हैं. मार्केटिंग को अगर ध्यान दे सर, तो दिल्ली में तो चलिए आपका एक सुपर ब्रांड स्टोर है जहां आप जाकर के ले सकते हैं कि क्या क्या चीज़ें हैं. लेकिन जैसे ही आप थोड़ा सा नीचे जाते हैं, जो सेकंड टायर या टायर थ्री सिटीज़ में जो स्टोर्स हैं, शायद उनको ज़्यादा और मॉडर्न करने की ज़रूरत है और केवल तौलिया या केवल जो कुर्ते हैं उन तक सीमित न रह जाए खादी ब्रांड. जैसे आपने कहा कि हाथ से बनी कोई भी चीज़ जो ग्रामोद्योग से जुड़ा है उसमें आप अग्रणी भूमिका निभा रहे हैं, तो शायद वो भी वहाँ मार्केट होना चाहिए. आपने ये बहुत सही सवाल किया है. मैं आपको बताना चाहता हूँ कि करीब 3 साल पहले हमारे जो थे 7,100 स्टोर्स हुआ करते थे. आज वो करीब 200 की संख्या उसमें और बढ़ी, आज 7,300 स्टोर्स हो गए हैं. और लास्ट ईयर ही हम लोगों ने करीब 186 स्टोर्स को जो है मॉडर्न किया है, एयर कंडीशन बनाया है. और अभी लास्ट ईयर ही हम लोगों ने एक सीरीज और लॉन्च करी है, आपने बाबा खड़ग सिंह मार्ग पे भी देखा होगा, खादी इंडिया लाउंज सीरीज. लाउंज सीरीज का मतलब यह है कि एब्सोल्युटली मॉडर्न आउटलेट जहाँ पर शेंडले लगा हुआ है, सोफे लगे हुए हैं. एक जयपुर में हम लोगों ने खोला है, एक बॉम्बे में भी खोला है, एक दिल्ली में खोला है, गोवा और भोपाल के अंदर बन रहे हैं. तो इस तरीके से हम लोग जो है उसको एक मॉडर्न सेगमेंट में भी लेकर आ रहे हैं. मैं खादी की इमेज को बदलने की कोशिश कर रहा हूँ कि खादी जो है सिर्फ बुजुर्गों का कपड़ा है या खादी सिर्फ जो है वो पॉलिटिशियंस का कपड़ा है. खादी जन जन का कपड़ा है, मैं ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ. और खादी की जो क्वालिटी है वो शायद लोगों को अभी तक मालूम नहीं थी. मैंने जैसे कहा कि खादी को सिर्फ एक पॉलिटिकल टूल के तरीके से यूज़ किया. मैं एक बहुत छोटा सा एग्जांपल देना चाहता हूँ कि एम्परर औरंगज़ेब ने अपनी बेटी को जो है डांटा और कहा कि भाई ये आप इतना ट्रांसपेरेंट कपड़ा क्यों पहने हुए. तो उस लड़की ने जो उनकी बेटी थी उसने कहा कि मैं 7 लेयर जो है वो मसलिन की पहने हुए हूँ, लेकिन उसके बावजूद भी ये जो है ट्रांसपेरेंट दिख रहा है. तो आप ये देखिए कि खादी की क्वालिटी किस लेवल की है. तो इसको हमें बचाना है, ये आर्ट है, ये हेरिटेज है, इसको हमें बचाना है. इसके लिए बहुत सारे प्रयास हो रहे हैं. इसी वजह से जो है ये किया जा रहा है कि क्लस्टर्स डेवलप किए जाएँ जहाँ पर इन आर्टिजन्स को जो है एक अलग पहचान दी जाए. तो इस तरीके के बहुत सारे काम हो रहे हैं और इस हेरिटेज को बचाना हमारा फर्ज बनता है. सर, क्यों ना इसको प्राइवेट सेक्टर के लिए खोल देते हैं? क्यों केवल सरकारी दुकानें मिले हमें खादी की? क्यों नहीं आप थोड़ा ज्वाइन हैंड कर सकते हैं दूसरे बड़े स्टोर्स के साथ में, जिससे कि थोड़ा सा और पॉपुलर या और एक्सेप्टेबिलिटी मिल सके इसको? आपने जो सवाल किया है, मैं आपसे बताना चाहता हूँ कि खादी को हमने बिल्कुल ओपन कर दिया है. और आज हम फ्रेंचाइजी भी दे रहे हैं. कोई भी व्यक्ति जो है जिसके पास 1,000 स्क्वायर फीट का एयर कंडीशन स्टोर है, वो हमारे पास आए, 10 लाख रुपए की कैपेसिटी रखता है इन्वेस्टमेंट करने की, हम उसको दे देंगे. अब इससे ज़्यादा ओपन और क्या किया है? एसोसिएशन विद रेमंड्स. जी हाँ, रेमंड्स के साथ अभी हमने एग्रीमेंट किया ही है. रेमंड्स के जो 700 स्टोर्स पूरे कंट्री के अंदर है, वहाँ खादी आपको मिलने लगेगी. अभी और भी बहुत सारी बड़ी बड़ी कंपनीज हैं, नाम नहीं मैं लेना चाहता हूँ, ऑल बिग ब्रांड्स जिनका हमारे साथ एग्रीमेंट होने वाला है. इसी मंथ हम कर रहे हैं. आपको खादी को जो है कहीं ढूंढने के लिए नहीं जाना पड़ेगा. हमारा ये प्रयास है और जितना प्रोडक्शन बढ़ेगा, जैसे मैंने पहले भी कहा, उतना ही हमारे आर्टिजन्स जो हैं मजबूत होंगे, उनकी आय बढ़ेगी. हमारा मेन एम ये है कि आज खादी के आर्टिजन को है कम से कम 7 से 8 घंटे का काम मिलना शुरू हो जाए. उसमें हम काफ़ी कुछ हद तक सफल भी हुए हैं. अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं. शायद धर्मेश जी का सवाल जीमेल के जरिए हम तक पहुँचा, ये देखते हैं उनका क्या सवाल है. Dharmesh ji asks, how would we advance khadi to international and change mindset of people? Again, a question that we've been dealing with. Yeah, I already answered this question. तो आशीष सोनरा अगले दर्शक जिनका सवाल हम तक पहुंचा है और मार्केटिंग को लेकर बहुत ज्यादा सवाल लोग कर रहे हैं. कैसे आप एक्सेप्टेबल, व्हाट आर द नॉर्म्स टू पार्टिसिपेट इन द खादी एंड ग्रामोद्योग? इज इट
only for SC and ST categories? No, not at all. It is open for all. Mm. SC, ST, we give extra, advantage support, to SC, ST candidates, but it is open for all. सर अगर कोई खादी के ब्रांड का इस्तेमाल करना चाहता है तो उसे आप किन शर्तों पर उसको ये इजाजत देंगे? अगर कोई महिला समूह या एसएचजीज किसी प्रोडक्ट का निर्माण करती हैं तो क्या आपके साथ एसोसिएट होकर कैसे उसको मार्केट कर सकती हैं, प्रमोट कर सकती हैं? देखिए, केवीआईसी एक्ट 1956 में जो है खादी को जो है प्रोटेक्ट किया गया है. उसके बाद 2013 में भी एक नोटिफिकेशन निकला था जिसके माध्यम से अगर आप खादी का कोई काम करना चाहते हैं तो खादी मार्क रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट लेना जरूरी है. ठीक है, क्योंकि होता क्या है कि खादी एक सेंटिमेंट से जुड़ी हुई चीज़ है और लोग खादी का दुरुपयोग करने लगते हैं. मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि इवन महात्मा गांधी जी ने भी जो है इस बात के ऊपर बहुत गहरा चिंता जताई थी और वो आंदोलन उन्होंने शुरू कर दिया था कि जब कांग्रेस पार्टी ने जो है वो इसका एक तरीके से बहिष्कार शुरू किया. हुआ ये कि खादी की जगह पर मिल का कपड़ा बिकने लगा था, तो उनको इस बात की बड़ी चिंता हुई और उन्होंने कहा कि अगर मिल का कपड़ा बिकने लगेगा तो जो गांव के अंदर जो इकोनॉमी डेवलप हो रही है वो ख़त्म होती चली जाएगी. तो उसकी वजह से उनको आंदोलन करना पड़ा. तो खादी एक बहुत सेंसिटिव सब्जेक्ट है, देश की इकोनॉमी से जुड़ा हुआ है. तो हम लोग जो हैं देते हैं और बिल्कुल ओपन किया, जैसे मैंने आपसे बताया कि रेमंड्स को दिया और लोगों को दे रहे हैं, पाइपलाइन में है. इसी महीने हम 2-3 बड़ी बड़ी कंपनियों से करार करने वाले हैं, तो हम दे रहे हैं. लेकिन टर्म्स कंडीशंस हैं, उसके कुछ नॉर्म्स हैं, उसके तहत ही जो है उनको दिया जाता है जिससे कि खादी का जो एक ब्रांड है वो बचा रहे. ऐसा ना हो कि खादी के नाम पर लोग मिल का कपड़ा बेचने लगे और खादी जो है खत्म होने लगे. सर, इफ यू टॉक अबाउट केवीआईसी, खादी के अलावा भी देयर आर लॉट ऑफ प्रोसेसिंग यूनिट्स which boosts employment. Can you give us an overview of what KVIC is doing besides khadi, the cloth? Khadi is of course synonymous with the economy, you said. Exactly. What other processing units is boosting economy? Village industry is part of KVIC, which is very, very important sector of KVIC. Last year, the sale through village industry was around 49,000 something crores. Now the total turnover of KVIC has gone to 52,000 crores. In which 2,500 crore is of khadi and rest is village industry. Major part is village industry. Village industry means honey, village industry means papad, village industry means bakery, village industry is leather industry. Everything comes under the roof. It's also things that people have done traditionally. Absolutely. It's not something a new job that they're doing. It's going on. It's going on. But now the government is focusing on village industry. That's why there is a lot of pressure to increase employment at the doorstep of the person. सर, क्या आप फार्म प्रोडक्ट से भी अपने आप को जोड़ रहे हैं? और अगर मैं स्पेसिफिकली पूछ पाऊँ कि ऑर्गेनिक फार्मिंग से क्या आप खादी ब्रांड को एसोसिएट करने का सोच सकते हैं, क्योंकि वो एक चीज़ सरकार भी प्रमोट कर रही है और शायद एम्प्लॉयमेंट को भी बढ़ावा दे? डेफिनेटली है, लेकिन वो फार्म इंडस्ट्री जो है वो एक अलग सब्जेक्ट है, इसमें नहीं आता है. लेकिन हाँ, अभी हम लोगों ने पैकेजिंग के ऊपर जो है PMEGP में बहुत सारे लोगों को लोन दिए हैं, जिसमें आपको अभी अब जो है खादी चाय भी मिलना शुरू हो जाएगी. सर, कुछ लोगों ने इंट्रोड्यूस किया है इस बात को. एग्जैक्टली, तो ये सारी चीज़ें चल रही हैं. इवन हम लोग जो है EDP वगैरह की भी ट्रेनिंग देते हैं, लोगों को सर्टिफिकेशन देते हैं जिससे कि वो जॉब जो है उनको मिल सके, जॉब क्रिएट हो सके. इस तरीके के प्रोग्राम से हमारे KVIC से होते रहते हैं. सर, कुछ सवाल हैं ट्विटर पे, अगर आप जल्दी से उनका जवाब दे पाएं. हाउ मेनी न्यू खादी स्टोर्स दैट यू आर प्लानिंग टू ओपन पैन इंडिया? ओके, इस साल जो है करीब हम लोग 100 न्यू स्टोर्स प्लान कर रहे हैं और काफ़ी कुछ पाइपलाइन के अंदर हैं. और इसके साथ साथ ही करीब 150 स्टोर्स को रिनोवेट भी किया जाने का हमारा प्लान है, वो भी काम चल रहा है. दूसरा, राजेश खंडेलवाल जी जानना चाहते हैं, व्हाई डू यू नॉट एनकरेज द LED लैंप एंड स्मॉल इम्प्लीमेंट्स इन खादी मूवमेंट? कुछ इस बारे में, ये बिल्कुल लाइव क्वेश्चंस हैं. नहीं, मैं आपको नहीं, शायद उनको जानकारी नहीं है. मैं आपको बताना चाहता हूं कि PMEGP के माध्यम से हम लोगों ने इन यूनिट्स को भी फाइनेंस किया है. ओके, और ये यूनिट्स भी जो आ रही हैं, और ये मैं आपको बताना चाहूँगा. दूसरा सवाल यह है कि क्या आप इसको पेंटिंग्स एंड हैंडीक्राफ्ट्स को, लोकल कुजीन को भी खादी में इंक्लूड कर सकते हैं, क्या ऐसी संभावना है? नहीं, ऐसा भी कुछ नहीं, ऐसी कोई प्लानिंग नहीं. Maybe he's asking about, you mentioned about papad industry in particular. So, papad, it's a lizard papad. Lizard papad is KVIC unit, which has employed 46,000 women. It was financed by KVIC. So, they have around 36 branches across the country. So, we are giving, support to such units. मुझे लगता है कि काम को शायद मार्केट नहीं किया गया, उस वजह से लोग थोड़ा सा
ये सच है। और देखिए आपको बताएं, ये बहुत बड़ा विभाग है और इन 3 सालों में जो बदलाव आए हैं वो शायद आपको दिखाई पड़ ही रहे हैं, और इसमें अभी बहुत फोकस और करने की ज़रूरत है, प्रयास किए जा रहे हैं। और मेरा मानना है कि कुछ समय में खादी जो है वो देश के एक नंबर वन पटल पर होगी, और जिस तरीके के प्रयास हो रहे हैं एम्प्लॉयमेंट भी जो है सबसे ज़्यादा ये जनरेट कर सकेगी, डोर स्टेप भी कर सकेगी। मैं एक चीज़ और भी बताना चाहूँगा कि खादी की शक्ति ये है कि सबसे कम कीमत पर जो है किसी को सम्मान के साथ अगर जॉब दिया जा सकता है वो खादी है। तो एक मान लीजिए चरखे की कीमत 13,500 रुपये है, एक महिला को चरखा चलाने के लिए सिर्फ 7 दिन की ट्रेनिंग की ज़रूरत होती है, उसके बाद वो घर बैठे जो है जब उसके पास समय हो वो चरखा चला सकती है, 150 से 200 रुपये पर डे की इनकम कर सकती है। और गांव में अगर आप देखें तो 150 रुपये या 200 रुपये बहुत बड़ी कीमत होती है। तो इससे ज़्यादा और क्या चाहिए, कोई इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़रूरत नहीं पड़ती, ना बिजली की ज़रूरत है, ना पानी की ज़रूरत है, ना सड़क की ज़रूरत है, घर बैठे वो महिला जो है जब उसको फुर्सत हो चरखे को चला कर अपने रोज़गार अर्न कर सकती है। ये खादी की शक्ति है जिसको हमने पहचाना है, जिसको देश के प्रधानमंत्री ने पहचाना है, और आज इसी के माध्यम से हम गांव-गांव में जो है रोजगार क्रिएट करने के जो है अवसर ढूंढ रहे हैं। तो सर क्या आप कंफर्म कर रहे हैं इस प्रोग्राम में कि जो माइंडसेट है सरकार का और जो सरकारी मुलाजिम जो लोग काम कर रहे हैं आपके साथ में, संख्या तो मुझे नहीं पता है जी, उनके माइंडसेट में अब चेंज होना शुरू हो गया है इस चीज़ को लेकर? आप बहुत सही सवाल आपने किया। मैं आपको बताऊँ कि जिस वक्त मैंने इसका चार्ज लिया था, एक जो एक टिपिकल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट हुआ करता था वो होता था, लेकिन आज इसके अंदर एक कॉरपोरेट लुक हो गया है, लोगों के अंदर काम करने की एक शक्ति बहुत बदल गई है, एक लीडरशिप उनको बहुत मिली है। क्योंकि मैंने कहा कि जैसे प्रधानमंत्री बार बार जो है मन की बात में या कहीं कहीं उसको कहते रहते हैं, तो एक एक नई शक्ति, एक नई ऊर्जा का जो है जो सृजन हुआ है, जिसकी वजह से खादी के अंदर मैं देखता हूँ कि हमारे ऑफिसर जो हैं अब दिन रात जो है लगे रहते हैं उस काम के ऊपर, और उसी का रिजल्ट है कि आज हम लोग जो है खादी को 34% सेल पर लेकर आए हैं, जबकि किसी भी कॉरपोरेट सेक्टर को अगर आप देख लें 7% से ज़्यादा की ग्रोथ नहीं है, सिर्फ खादी की ग्रोथ जो है वो करीब 34%। थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग अस, स्पेंडिंग टाइम एंड ज्वाइनिंग अस इन दिस शो, एंड that's all we had in this special edition of Economy Today. And as we learned that khadi is not just an identity of our country, but also an engine that is going to drive the country's economy in the coming time and create employment. तो फिलहाल इस खास कार्यक्रम में सिर्फ इतना ही, लेकिन मई महीने के अगर कैलेंडर पर अगर आप जो सरकार का कैलेंडर अगर आप ध्यान दें तो वो भी खादी का ही कैलेंडर है, और बरबस बार बार याद आती रहती है, और इसलिए ये प्रोग्राम भी हमने करने की सोची। बहुत बहुत शुक्रिया सर इस कार्यक्रम में शामिल होने के लिए। तो फिलहाल 247 अंक ऊपर 30,180 पर S&P बीएसई सेंसेक्स कारोबार कर रहा है, और NSE की अगर बात करें तो वहाँ भी 64 अंक ऊपर 9,381 के स्तर पर कारोबार करता हुआ बाजारों में तेजी, और लगता है कि जो निवेशक हैं दोनों भारतीय और विदेशी, उनको भारतीय जो बाजार है वो अब भी पसंद आ रहे हैं। फिलहाल इस कार्यक्रम में सिर्फ इतना ही, दीजिए इजाज़त। नमस्कार।